हाय दोस्तों, वेलकम टू मिनी ब्लॉग। मैं सुबह उठ चुका हूँ भाई। अब जाते हैं हम थोड़ा पानी पीने। तो फ्रिज खोला मैंने, बोतल निकाली, बोतल निकाल के पानी पिया। पानी पीने के बाद फिर हम भाई बाहर चलते हैं। मेरी माँ ने काम बोला कि भाई शैम्पू लेके आओ फटाफट जाके। तो हम शैम्पू लेने जा ही रहे थे भाई। धूप बहुत तगड़ी, तो हम चले गए पैदल पैदल। दुकान पास में थी हमारे, तो भाई ये दुकान रही। भैया बुला रहे हैं कि भाई मेरा फ़ोन ना ख़राब हो चुका है यार, कॉम्बो डलवाया तो ग्लिच व्लिच कर रहा है, इसको सही करने के लिए वापस दे के आऊँगा मैं। तो भैया जो बोले चल लो, फिर हम भी चल लेंगे फिर। वो ये बोले चल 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 लूँगा, ठीक है चले गए। फिर मैं दुकान चला गया, दुकान लेके भाई भैया बैठे थे, भैया से शैम्पू ले लिया। चलो शैम्पू लेने के बाद अपने घर से घर चले भाई। घर पहुँच